मैं जब भी कोई खास जगह में साइकिल राइड जाते हैं तो राइड के बाद उसका थोड़ा एक्सपीरियंस ब्लॉग फेसबुक में डालते हैं। तो मुझे बहुत सारा क्वेश्चंस आया है कि आप साइकिल ट्रेन में कैसे लेके जाते हैं करके बहुत सारा कमेंट्स आया है। तो मैं आज साइकिल ट्रेन में लेके जाने के बारे में जो मेरा नॉलेज है वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। ट्रेन के अलावा हम फ्लाइट में साइकिल लेके जा सकते हैं। डोमेस्टिक फ्लाइट में 1 kg का 300 रुपीज लगते हैं और हैंडल विथ केयर का 1000 रुपीज एक्स्ट्रा लगता है। अगर 15 kg का साइकिल बॉक्स वगैरह सब मिला के 15 kg का है तो आपको 5500 रुपीज लगेगा। पैकर्स एंड मूवर्स, गद्दी जैसे पैकर्स एंड मूवर्स के थ्रू भी आप साइकिल ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, उसका भी थोड़ा ज्यादा पैसे लगेगा। और फेसबुक में साइक्लोप करके एक ग्रुप है तो उनका साइट के थ्रू भी आप साइकिल ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, उसका भी थोड़ा ज्यादा पैसे लगेगा। ये सब अगर कंपेयर करेगा तो ट्रेन में साइकिल लेके जाना सबसे चीपेस्ट है, क्योंकि दिल्ली से कोच्चि अगर साइकिल लेके जाना है तो आपको सिर्फ 350 रुपीज लगते हैं, लेकिन इसमें बहुत सारा रिस्क भी है। पहले हम पैकिंग के बारे में बात करेंगे। साइकिल हम चला के लेके स्टेशन लेके जाके एसिटीज हम साइकिल बुक कर सकते हैं। उसमें क्या है, हमारा सीट में एक व्हाइट कलर का गॉनी बैग बांध देते हैं और आगे कुछ कार्डबोर्ड का टुकड़ा या स्लेट टांग देते हैं और उसमें हमारा बुकिंग का डिटेल्स फ्रॉम टू बुकिंग नंबर सब कुछ लिख देते हैं। ऐसा साइकिल लेके जाने के टाइम कुछ चीज हम ध्यान देना चाहिए। हमारा जो डीरेलर वगैरह है, गियर है, उसमें कुछ पैकिंग आइटम्स वगैरह टैप वगैरह डाल के थोड़ा सिक्योर करना चाहिए। हमारे ब्रेक्स लूसन करना चाहिए और हमारा कैरियर वगैरह है तो रिमूव करना है, क्योंकि नहीं तो कोई बैठेंगे और खराब हो जाएंगे। लाइट्स वगैरह है तो वो भी रिमूव करना चाहिए, क्योंकि कोई चुरा के लेके जा सकते हैं। आप अगर अपने साइकिल को थोड़ा ज्यादा ध्यान देना चाहते हैं तो नियर बाई साइकिल दुकान में लेके जाके एक सेमी असेंबल्ड स्टेज में बॉक्स करके देंगे, उसके लिए अराउंड 500 रुपीज लगते हैं। और साइकिल बॉक्स भी है, साइकिल बॉक्स हार्ड टाइप भी है, नॉर्मल टाइप भी है, और उसका अराउंड 4 पैसे लगते हैं। डेकाथलॉन वगैरह में अराउंड 5000 के ऊपर पैसे लगते हैं। और अगर बैग में है तो आराम से आपको स्लीपर में या सेकंड एसी थर्ड एसी में बैग में साइकिल है तो लेके जा सकते हैं। अगर बॉक्स में है तो स्लीपर में और थर्ड एसी में आपको साइकिल आपके साथ लेके नहीं जा पाएंगे। अभी हम बुकिंग के बारे में बात करेंगे। 2 तरह का बुकिंग है, लगेज ऑन टिकट और पार्सल। लगेज ऑन टिकट एलटी करने के लिए हमारे पास ट्रेन का टिकट होना बहुत जरूरी है, और जिस ट्रेन में हम जाना चाहते हैं उसी ट्रेन में साइकिल भी बुक हो जाएगा। लेकिन हम टिकट लेने के पहले पार्सल ऑफिस में जाके एनक्वायर करना चाहिए कि ये ट्रेन में इधर से इस जगह मेरा साइकिल लेकर जाना चाहते हैं तो वो इस ट्रेन में कर सकते हैं क्या, क्योंकि बहुत सारा लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन होते हैं, वो हर आप उसका लगेज कंपार्टमेंट जो है सील्ड होता है तो हर स्टेशन में वो खोलते नहीं है। और कुछ ट्रेन होगा कि जिस स्टेशन से आप चढ़ना चाहते हैं उधर उनका स्टॉपेज टाइम बहुत कम होगा तो भी उधर से पार्सल लोडिंग नहीं होगा, तो पहले एनक्वायर करना चाहिए। एलटी में एक और फायदा ये है कि उसके 24 आवर्स का बुकिंग है। आपका जो ट्रेन का टाइम है उसके 3 घंटे पहले स्टेशन में पहुंच के बुकिंग कर सकते हैं, और आप कभी भी आपका डेस्टिनेशन पहुंचते हैं, रात है दिन है, उसी टाइम आपको आपका डिलीवरी भी हो जाएगा। और ये बुकिंग करने के लिए आप टिकट का कॉपी और आपका आईडी प्रूफ का कॉपी के साथ फॉर्म भर के एलटी बुक कर सकते हैं। पार्सल बुक करने के लिए टिकट नहीं चाहिए और एलटी से भी कम पैसे लगते हैं। आप सिर्फ आईडी प्रूफ का एक कॉपी लेके फॉर्म भर के आप पार्सल बुक कर सकते हैं। लेकिन पार्सल का एज पर रेलवे का पॉलिसी उसका डिलीवरी होता है 1 हफ्ते के अंदर। जो भी उनको कंफर्टेबल है उस ट्रेन में वो भेजते हैं, तो कोई जरूरी नहीं है कि हम जब चाहते हैं उस टाइम साइकिल पहुंचने का कोई एश्योरिटी नहीं है। और इसमें प्रॉब्लम यह है कि पार्सल सर्विस रेलवे स्टेशन में सिर्फ 9:30 to 5:30 ऐसा ऑफिस आवर में होता है, तो आप साइकिल बुक करना है तो 5:30 के पहले रेलवे स्टेशन में पहुंचना पड़ेगा। और आपका डिलीवरी जो है वो भी ऑफिस टाइमिंग में ही होगा। आप अगर सपोज मेरे साथ क्या हुआ, हाँ मैंने आगरा गया था और मैं आगरा अराउंड
9 बजे पहुंच गया था। तो सुबह सनराइज के टाइम ताजमहल वगैरह जाने के साइकिल में ही जाने का प्लान था, लेकिन हो नहीं पाया क्योंकि वो लोग साइकिल नहीं दिया। बोला कि आपका पार्सल है और उसका डिलीवरी जो है सुबह 9:30 बजे के बाद में ही होगा बोला। तो ये एक प्रॉब्लम है पार्सल में। हम साइकिल बुक करने के बाद साइकिल जो पोर्टर्स जो कूलीज जो है उनको देना है, तो वो लोग इनका नंबर वगैरह साइकिल में या बॉक्स में लिखेंगे और उनको आप कुछ टिप्स देना पड़ेगा। अराउंड 50 रुपीज या 100 रुपीज उनको टिप्स देना पड़ेगा। हम जो LT या पार्सल करते हैं उसका जो स्लिप जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो स्लिप अगर मिस हो गया तो बहुत लंबा चौड़ा प्रोसीजर है। तो उसके लिए आप जिस स्टेशन से आपने साइकिल बुक किया उधर से उनका कॉपी मंगवाना पड़ेगा और एग्रीमेंट कुछ बहुत सारा पेपर वर्क होता है उसमें। और इतना दिन आप साइकिल भी रेलवे स्टेशन में गड़ा हो जाएंगे। साइकिल फर्स्ट 6 आवर के लिए फ्री है, पार्किंग चार्जेस फ्री है, बाद में हर 1 घंटे के लिए 10 रुपए लगते हैं। और अगर बॉक्स है तो 1 दिन के लिए 50 रुपीज वगैरह कम पैसा है। साइकिल ट्रेन में लेके जाने में क्या क्या रिस्क है वो भी आपको बताना चाहता हूं। मैंने हैदराबाद से कोच्चि के लिए एक बार साइकिल बुक किया था, तो वो 2018 का फ्लड का टाइम में था। तो बहुत सारे रिलीफ आइटम्स कोच्चि के लिए आ रहे थे। तो मैं मेरे सामने देखा कि वो लोग पहले 2 बाइक दोनों वर्टिकली प्लेस किया लगेज कंपार्टमेंट के अंदर, बाद में बहुत सारा सामान लोड किया, बाद में मेरा साइकिल और साइकिल के ऊपर गड़ा होके बाकी सामान चला रहे थे। तो ऐसा भी वर्स्ट सिचुएशन में हो सकता है। और दूसरा, मैंने भरतपुर से जोधपुर के लिए एक बार LT बुक किया था साइकिल, लेकिन रेलवे का स्टाफ जो है जोधपुर में साइकिल उतारा नहीं, साइकिल कहीं चला गया। बाद में 2-3 दिन बाद कुछ कंप्लेन वगैरह देने के बाद साइकिल आया था। ऐसा भी वर्स्ट सिचुएशन में हो सकता है आपके साथ। साइकिल बुक करने में मुझे सबसे ज्यादा परेशानी दिल्ली निजामुद्दीन में हुआ था, क्योंकि उधर बहुत सारा पार्सल आइटम्स का मूवमेंट होते हैं और उधर रेलवे का कूली या पोर्टर्स नहीं रहते हैं, सब कुछ प्राइवेट है। तो वो लोग हमें बहुत सारा लूटते हैं। जितना मुझे साइकिल ट्रेन में लेके जाने के बारे में नॉलेज है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर किया। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। थैंक यू।